गाइस, मैंने अभी एक ब्रांड के लिए वीडियो शूट किया। मैंने कहा चलो यही बैकग्राउंड यूज करके आप लोगों से भी बात करते हैं। आज का व्लॉग ऐसे शुरू करते हैं, ऑल ड्रेस्ड अप फैंसी एंड विद लाइक अ प्रॉपर बैकग्राउंड एंड ऑल। आप लोग कैसे हो? दीवा व्लॉग आप लोग को इतना पसंद आया ना, आप में से इतने लोग डेली व्लॉगिंग के लिए मुझे बोल रहे हैं। सो आई एम टेकिंग योर रिक्वेस्ट इनटू कंसिडरेशन एंड ऑल्दो अभी मैं कहना नहीं चाहती थी आई एम गोइंग टू डू डेली व्लॉग्स बिकॉज आई डोंट नो इफ आई विल बी एबल टू। ऑल्दो मैं पिछले 1 महीने से ऑलमोस्ट कर रही हूँ, सो मे बी आई एम एबल टू सक्सीड इन इट। टेल यू व्हाट, अगर मैं जनवरी तक ये कंटिन्यू कर पाती हूँ तो जनवरी को आई वांट टू डिक्लेयर दैट आई एम अ डेली व्लॉगर एंड मैं वो नेक्स्ट ईयर पूरा साल डेली व्लॉग करूंगी। बट जनवरी तक आई एम जस्ट गोइंग टू गो अहेड एंड मेक दिस एक्सपेरिमेंट एंड सी कि ये कैसा चल रहा है। उसके अलावा एक और छोटा सा चेंज है चैनल पे, विच इज इंस्टेड ऑफ 4 o'clock मैं आप लोगों को रोज मिलूंगी 7 बजे। सो मेक श्योर यू वॉच माई वीडियोज एवरी सिंगल डे एट 7 PM। चलो आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज का वीडियो इज नॉट अबाउट अ वेरी हैप्पी टॉपिक, क्योंकि बीमारी के बारे में है। एयर पोल्यूशन इतना ज़्यादा बढ़ गया है, अपने आप को अपने बच्चों को इससे कैसे नॉट जस्ट बचा के रखना है, क्योंकि हम बचा के कैसे ही रख सकते हैं, मास्क तो हम वैसे भी पहन ही रहे हैं जब बाहर जा रहे हैं, बट जो हमारे लंग्स में चला गया है, कंजेशन हो रहा है, जिन लोगों को ब्रीदिंग, आर्यवीर इज हैविंग अ लॉट ऑफ ट्रबल ब्रीदिंग, ही इज कफिंग, ही हैज लाइक बलगम आ रहा है, उसको दिक्कत आ रही है। So I'm going to share today home remedies that I'm doing to take care of him, which maybe if somebody in your house is having issues, you can also help them with. उसके अलावा अगर आपको नहीं भी हो रही है, आई वुड स्टिल रेकमेंड, क्योंकि पोल्यूशन लेवल्स इतने हाई हैं अभी दिल्ली, NCR एंड नॉर्दर्न इंडिया में, टू जस्ट टेक स्टीम एंड डू अ लिटिल बिट ऑफ दिस होम रेमेडीज एट होम, ताकि यू नो अगर कुछ भी अंदर बिल्डअप हो रहा हो तो वो थोड़ा सा सबड्यू हो जाए। ठीक बोल रही हूँ मैं? सबड्यू हो जाए। सो या आई एम गोइंग टू शेयर ऑल ऑफ दिस विद यू गाइज एंड लेट मी नो आप लोगों की दिवाली कैसी गई इन द कमेंट सेक्शन बिलो एंड लेट्स गेट ऑन विद द वीडियो। सबसे पहली और सबसे इजी होम रेमेडी है टू पुट यूकेलिप्टस ऑयल इन योर स्टीमर, और फिर स्टीम के साथ आप यूकेलिप्टस ऑयल को ब्रीद इन करो। बच्चे को सिखाओ कि मुंह खोल के ब्रीद इन करो और नाक से ब्रीद आउट करो, एंड देन नाक से ब्रीद इन करो और मुंह से ब्रीद आउट करो। कभी कभी बच्चों को स्टीम अच्छी नहीं लगती है, बट उनको आसपास बिठाओ स्टीम के, तो धीरे धीरे वो लेंगे। यूकेलिप्टस ऑयल बहुत ज़्यादा अच्छा होता है कफ के लिए। द सेकेंड होम रेमेडी इज़ अदरक शहद। अदरक शहद हमारे घर में लिटरली सबको ही लेते हैं और इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। इनफैक्ट इन सारी की सारी होम रेमेडीज़ में से किसी का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। इसके लिए आपको 1 चम्मच हनी चाहिए होगा और ज़रा सा अदरक चाहिए होगा। हमें अदरक छील के उसको ग्रेट करके उसका जूस निकालना है। अदरक के जूस और हनी की क्वांटिटी 50-50 हो तो वो तो बेस्ट है, बट बच्चों को क्योंकि अदरक का टेस्ट उतना पसंद नहीं आता, तो मैं कोशिश करती हूँ हनी थोड़ा ज़्यादा रखने के, ताकि वो आराम से इसको ले पाए, क्योंकि कुछ लेना इज़ बेटर देन कुछ भी नहीं लेना। नेक्स्ट जो होम रेमेडी है वो होम रेमेडी कम टिप ज़्यादा है, विच इज़ रिगार्डिंग फूड। एंड आई थिंक ये मदर्स को हमेशा कन्फ्यूजन होता है कि बच्चे को क्या खिलाए जब बच्चे की तबीयत ठीक ना हो। तो आई वुड एडवाइस कि जब बच्चे को कोल्ड या कफ हो रहा है तो फिर आप सूप ज़रूर दीजिए, जूसेस ज़रूर दीजिए। काफ़ी लोग जूस नहीं देते, बट विटामिन सी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। उसके अलावा आप घर का नॉर्मल खाना दीजिए, नॉर्मल घर पे जो बन रहा है वो लगातार बच्चे को ऑफर करती रहिए। बहुत बार बच्चे इस टाइम नहीं खाते तो घबराने की कोई बात नहीं, बच्चा बीमार है नहीं खाएगा, जब ठीक हो जाएगा तो खाएगा, बट आप लगातार ऑफर करते रहें। जो आप नॉर्मल कोर्स में खाना खाते हैं वो आप बच्चे को घर का बना हुआ अच्छा खाना कंटिन्यूसली ऑफर करते रहें। नेक्स्ट वी हैव दिस वेरी सिंपल इम्यूनिटी बूस्टिंग ड्रिंक। इसके लिए चाहिए आपको 1 ग्लास पानी, 2 से 3 तुलसी के पत्ते, जरा सी अदरक और थोड़ा सा गुड़। इन सबको आप एक पैन में ले लो एंड इसको बॉईल करना है फॉर अराउंड 5 मिनट्स। गुड़ और तुलसी का पत्ता तो आप ऐसे ही डाल सकते हैं, और जो अदरक है वो ग्रेट करके डालें। जब 5-10 मिनट हो जाए तो बस इसको छान के इसको पी लीजिए। बच्चों के लिए ऑब्वियसली इसको थोड़ा सा वार्म कर लो ताकि वो पी पाए आराम से, बट बड़े लोग तो इसको ऐसे ही पी सकते हैं। ना ये जो नेक्स्ट रेमेडी है ये कंजेशन रिमूव करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है, एंड इट मेक्स इट ईजियर फॉर यू टू ब्रीथ। इसके लिए आपको चाहिए 1 ग्लास पानी, 1 चम्मच हनी, 2 से 3 तुलसी के पत्ते, आधा नींबू और ज़रा सा काला नमक। इन सब चीज़ों को एक साथ इकट्ठा करके एक पैन में बस एक बार बॉईल करना है, एंड जब ये बॉईल हो जाए तो इसको बस आपको पीना है। आप तुलसी के पत्तों को छान भी सकते हो और पी भी सकते हो साथ में। Animals are our फ्रेंड्स। We क्या है? शुड Should
take care of them. आप में से बहुत लोग पूछते हो कि आर्यवीर को मैं कैसे पढ़ाती हूँ। अभी तो फिलहाल हमने आज स्कूल अटेंड नहीं किया क्योंकि आर्यवीर की तबीयत ठीक नहीं थी, तो अभी तो उसको स्कूल वर्क ही करा रही हूँ। बट इफ़ यू गाइज वांट मी टू मेक अ वीडियो ऑन हाउ आई टीच माई 5-year-old तो प्लीज़ कमेंट डाउन बिलो एंड आई विल मेक श्योर मैं वो वीडियो बनाऊँ। उसके अलावा मुझे ज़रूर लिख के बताना कमेंट सेक्शन में अगर आपके पास कोई होम रेमेडीज़ है कोल्ड कफ एंड आजकल जो कंजेशन सब लोगों को हो रहा है उसके लिए। आई एम श्योर इट विल बी वेरी हेल्पफुल फॉर एवरीवन। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो सब्सक्राइब जरूर करना एंड कल मैं मिलूंगी आप लोगों के साथ 7 बजे। बाय। क्या है इस पे? मसाला का डाला है। मसाला का डाला है। जोक बस रही है। मसाला का डाला है इसमें। बंदरी मसाला का डाला है इसमें। बंदर मसाला का डाला खाने के लिए मसाला का खाने के लिए मसाला का डाला। कैसे खाते हैं मसाला का डाला? ऐसे खाते हैं बंदर छोटी सा। मसाला का डाला है। अभी तो प्यारे लग रहे हो। मसाला का डाला कोई और जोक ढूंढो। क्या कर रहे हो शानवी? पैर साफ कर रहे हो अपने? किससे साफ कर रहे हो पैर अपने? वाइप से? क्यों? क्योंकि गंदे हो रहे थे। गंदे हो रहे थे? कैसे हो गए गंदे? बंद करके नहीं, मैं चप्पल मत करो साफ। चप्पल छोड़ दो, चप्पल गंदी होती है। अच्छी ठीक कर दिया मैंने। ठीक कर दिया, थैंक यू। अपनी भी अपनी चप्पल भी साफ करोगे? नहीं नहीं, छी गंदी होगी। छोड़ो, छी। वाइप भी छोड़ो, ये गंदा हो गया। वाइप नीचे फेंक दो। आप आ जाओ, मेरे पास आ जाओ। मैं डैडी को साफ कर। नहीं, अब ये वाइप गंदा हो गया, आपने इसमें चप्पल लगाई है। तो सारा लेना। नहीं नहीं, लेना पड़ेगा कोई और। इधर आ जाओ मेरे पास। आ जाओ, थोड़ी देर चिल करेंगे। कोई है कोई? मत लो ईशानू। ईशानवी मेरे पास आ जाओ बेटा। आपका टांग को ठीक करना। मेरी टांग ठीक है बिल्कुल। ओए वाइप्स नहीं वेस्ट करो। ईशानवी, ईशानवी, ओए मुझे नहीं करना है साफ। क्या साफ कर रहे हो? मेरी ड्रेसिंग टेबल साफ करोगे? जब से ओवन कंपनी वाले आए हैं शानवी को ये आइडिया आ गया कि ये क्लीन करना होता है मम्मा का। चीजें नहीं छेड़ो मेरी, इधर आ जाओ।